हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों, आज जो आपको मैं बताने जा रही हूँ वो है सर्दी खांसी की एक अचूक दवा जो कि 100% काम करती है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से मैं बनाऊँगी इसे, और इसके जो आपके किचन में इंग्रेडिएंट्स होंगे उसी से मैं बनाने जा रही हूँ। और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है। और इसमें मौसम जो है वो चेंज हो गया है, यानी कि सर्दियों का शुरू हो गया है। तो सर्दियों में दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बच्चे हों या बड़े हों या बूढ़े हों, सबको खांसी जुकाम स्टार्ट हो जाता है। तो उसके लिए मैं एक दवा बता रही हूँ आपको जो कि बहुत ही अच्छी है और ये 100% काम भी करती है। तो दोस्तों, इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो दोस्तों, मैंने ये लिया है अदरक। हाँ, जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने ये 2 टुकड़े अदरक के ले लिए हैं। और लिया है गुड़। इसको मैंने अदरक को मैंने धो करके छील लिया है साफ़ करके। और ये लिया है गुड़। आप देख रहे हैं इतना गुड़ लिया है और इतनी अदरक। और अदरक को दोस्तों अब मैं जो है वो ग्रेट करूँगी। ये देखिए, मैंने बहुत ही महीन ग्रेटर लिया है और इससे मैं ग्रेट कर लूँगी। दोस्तों, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसका जूस भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो इसको आप इसी तरह अदरक को ग्रेट करके उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ सिर्फ अदरक का ही जो मैंने ग्रेट किया है इसी का इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि मैं बना रही हूँ बड़े के लिए। तो मैंने लिया है ये गुड़, और ये दोस्तों मैंने गुड़ को भी ऐसे मोटा मोटा कूट लिया है जिससे कि आसानी से उसमें पानी में मेल्ट हो सके। तो ये मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है दोस्तों। इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा पानी, बहुत ही थोड़ा डालना है, छोटी सी कटोरी मैंने पानी डाला है। और इसमें मैं गुड़ डाल दूँगी। दोस्तों, गुड़ के बारे में तो आप सब जानते ही हैं, गुड़ की तासीर काफ़ी गर्म होती है और ये आपको सर्दी और खांसी और जुकाम दोनों से ही सबसे ये आपको बचाती है। तो इसको गुड़ को मुझे इसमें मेल्ट होने देना है। ये देखिए, मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी दोस्तों अदरक जो मैंने ग्रेट करके रखी है। दोस्तों, अदरक के बारे में भी आप सब जानते हैं कि अदरक की जो तासीर होती है वो भी काफ़ी गर्म होती है, और इसमें जो होता है प्राकृतिक एंटीबायोटिक होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारे शरीर को के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। मुझे सर्दी खांसी जुकाम से मुझे बचाता है। अब मैं इसमें डालूँगी अजवाइन। दोस्तों, मैंने अजवाइन आधी चम्मच ली है, और ये डाल ली हूँ मैं काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च, ये फ्रेश काली मिर्च का पीस के मैंने बनाया है इसका पाउडर। और ये थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ। तो ये जितनी चीज़ें मैंने डाली हैं आप सब इन सब के बारे में जानते हैं कि अजवाइन जो होती है दोस्तों, अजवाइन भी काफ़ी गर्म होती है, इसकी तासीर भी काफ़ी गर्म होती है। ये सर्दी जुकाम में जो नाक जब बहती है उससे मुझे ठंड से निजात दिलाने में बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा करती है। और जो काली मिर्च होती है दोस्तों, वो भी उसका सेवन करने से भी हमको सर्दी के मौसम में होने वाली खांसी है, जुकाम है, उसमें भी मुझे राहत मिलती है। साथ ही में इसके सेवन से गले को भी आराम मिलता है। और दोस्तों, ये देखिए, ये बन के तैयार हो गया है, और इसको मुझे बस इतना ही थिक रखना है। और इसे आपको देना है सुबह दोपहर शाम। अगर कोई किसी बड़े को दे रहे हैं तो 1-1 चम्मच दीजिए सुबह दोपहर शाम, और अगर आप किसी छोटे को दे रहे हैं तो सुबह दोपहर शाम आधी आधी चम्मच दीजिए। फिर देखिए 1 हफ्ते में खांसी